समंदर इजाजत नहीं देता साहब, वरना हम तो पानी पे भी नकूश बनाने की सलाहियत रखते हैं। दोस्तों, ऐसी ही एक मिसाल कायम की है काबिल इंजीनियर्स ने सिम्फनी ऑफ द सी जैसे दुनिया के सबसे बड़े बहरी जहाज को बनाकर। वैसे तो टाइटैनिक का नाम सुनकर हमारे जहन में सबसे बड़े बहरी जहाज का ख्याल आता है, जो सन 1912 में एक बर्फ के पहाड़ से टकरा कर डूब गया था, जिसके बनने से लेकर डूबने तक हॉलीवुड में फिल्म भी बनाई गई थी, जिसे काफी शोहरत भी मिली। मगर दौरे हाजिर में इंजीनियर्स ने टाइटैनिक से भी ज्यादा मजबूत, बड़े और आसाइशों से भरपूर जहाज बना लिए हैं। मजबूती ऐसी कि किसी भी बर्फ की चट्टान से टकराने के बाद भी जहाज को बाल बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचता। इस वक्त तक का दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज, जिसका नाम सिम्फनी ऑफ द सी है, इस दोहेकल जहाज की रॉयल कैरिबियन कंपनी ने मार्च 2018 में अपनी कंपनी के जहाजों में शामिल किया था। इस कमाल की हैरत अंगेज इजाद के साइज का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसमें एक बार में 6,680 मुसाफिरों और 2200 दीगर काम करने वाले अफराद सफर कर सकते हैं। ये जहाज अपने आप में किसी छोटे शहर से कम नहीं। इस जहाज की कुल लंबाई 362 मीटर जबकि चौड़ाई 64 मीटर है, और अगर इसके वजन की बात करें तो ये 2,26,936 टन वजनी बहरी जहाज है। इसमें 21 आलीशान रेस्टोरेंट्स भी शामिल हैं, जिनमें 300 से जायद अमरीकी, जापानी और चाइनीज खाने मुहैया किए जाते हैं। इसके अलावा इसमें ज्वेलरी शॉप और शॉपिंग मॉल्स और कैफे भी बने हुए हैं। यहाँ एंटरटेनमेंट के लिए थिएटर और डांस फ्लोर्स भी शामिल हैं। इसके अलावा इस जहाज में 21 स्विमिंग पूल्स भी बनाए गए हैं। इस जहाज में बच्चों के लिए वाटर पार्क्स, फुटबॉल ग्राउंड्स, जिम्स और आइस स्केटिंग ग्राउंड्स भी तामीर किए गए हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि इस जहाज के बिल्कुल दरमियान में एक सेंट्रल पार्क भी मौजूद है, जहां हैरत अंगेज तौर पर 2000 से भी जायद पौधे देखने को मिलते हैं, जो वाकई एक गैर मामूली बात है। इस जहाज को बनाने में 97 अरब की रकम खर्च हुई है, लेकिन यहाँ पर अफसोस और गौर तलब बात यह है कि अगर हम अपने मुल्क की तामीर और तरक्की की बात करें तो 75 साल गुजर जाने के बावजूद भी हम गली की नाली, गटर और सड़कों की टूट फूट से ही बाहर नहीं निकल सके। हैरत है कि तालीम और तरक्की में है पीछे जिस कौम का आगाज ही इकरा से हुआ था। जाहिद मिर्जा, TNN न्यूज़, कराची।